एक छोटा सा मेंढक जब कुछ जहरीला या गंदा खा लेता है तो वो बस पछताता नहीं बल्कि अपना पूरा स्टमक मुंह से बाहर निकाल देता है। यस, जैसे हम अपना बैकपैक साफ करते हैं वैसे ही फ्रॉग अपने पेट को बाहर निकाल के अपने छोटे छोटे हाथों से साफ करके सारी गंदगी हटाता है और फिर उसे वापस अंदर खींच लेता है, जैसे अपना सिस्टम रीसेट कर रहा हो। साइंटिस्ट इसे कहते हैं स्टमक एवर्जन और यह नेचर का सबसे वाइल्ड सर्वाइवल हैक है। हम ह्यूमंस बस उल्टी करते हैं पर फ्रॉग्स कहते हैं नो, नॉट टुडे, और अपने अंदर को ही बाहर निकालकर प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। सोच लो अगर हम ऐसा ट्राई करें तो कहानी वहीं खत्म हो जाएगी। फ्रॉग्स ने अपने टॉक्सिक एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने के लिए ये सुपर पावर इवॉल्व किया है। मरने के बजाय अपना स्टमक साफ करके नया स्टार्ट ले लेते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।